कितने अवार्ड्स हैं तुम्हारे पास? अब 47। हाँ 47। और आपके पास? हाँ सर, आपके पास कितने अवार्ड होंगे? मैं अपने अवार्ड्स वगैरह नहीं गिनता यार। 155 है टू बी। 108। शाहरुख, उसमें से खरीदे कितने आपने? थोड़े 150। 150। हाँ सर आपके पास 5 जेन्युइन अवार्ड है, आपके पाँव का है सर। 5 जेन्युइन अवार्ड। बेचारे